स्नोर स्नोर का क्या मतलब होता है? तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। स्नोर का हिंदी में मतलब खर्राटे लेना होता है। जब कोई व्यक्ति सोते समय जोर से सांस लेते हुए आवाज़ निकालता है तो उसे खर्राटे लेना या स्नोरिंग कहते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि लोग सोते समय रात में खर्राटे लेते हैं, तो उसी खर्राटे की यहाँ पे बात हो रही है और खर्राटे को इंग्लिश में स्नोर कहते हैं।